आज है 4 अक्टूबर एंड आज ठीक 2:20 PM ईस्टर्न टाइम पे ये हुआ। यूएस में सारे स्मार्टफोन्स, टीवी एंड रेडियो में ये अलर्ट आया था। ये एक नेशनल इमरजेंसी टेस्ट अलर्ट है जो कि हर 3 साल में कंडक्ट किया जाता है ताकि इन केस ऑफ एक्चुअल इमरजेंसी मासेस तक ये इन्फॉर्मेशन ब्रॉडकास्ट हो पाए। रेडियो एंड टेलीविजन के लिए 7th नेशनल वाइड टेस्ट था एंड फॉर ऑल द सेलुलर डिवाइसेस ये 3rd टेस्ट किया गया था। मैसेज कुछ ऐसा था। इसके अलावा भी कई तरीके के अलर्ट्स होते हैं, कुछ कलर कोडेड होते हैं लाइक दीज। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।